अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अज़ीम महमूद और आप देख रहे हैं मिस्टर इंजीनियर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस चाइना के टीवी को रिपेयर करने का तरीक़ाकार सीखेंगे। आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि इस चाइना के टीवी को किस तरह से रिपेयर किया जा सकता है। आप लोगों के सामने है कि इसके अंदर एक वर्टिकली लाइन आ रही है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। जी तो दोस्तों, ये आप लोगों के सामने है बिल्कुल फॉल्ट। जैसे ही मैं अपने टीवी को ऑन करता हूँ तो इसके अंदर एक लंबी लाइन आ रही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा लोगों को इस मसले को फेस करना पड़ता है। तो काफ़ी ज़्यादा लोगों की ये रिक्वेस्ट भी थी, आप हमें इस हमारे टीवी में लाइन आ रही है, हमें इसके बारे में समझाएं कि इसे कैसे रिपेयर किया जाता है। तो सबसे पहले मुझे अपने टीवी को अपनी लैब में ले जाकर इसे खोलना पड़ेगा और इसे खोलकर चेक करना पड़ेगा कि इसके कौन से सेक्शन में फ़ॉल्ट है। ज़ाहिर सी बात है, ये हॉरिजेंटल सेक्शन नहीं इसका ओपन हो रहा, तो ये हॉरिजेंटल सेक्शन में फ़ॉल्ट होगा। तो चलिए दोस्तों, इसे हम खोल लेते हैं और फिर इसे देखते हैं कि कौन सी चीज़ इसके अंदर फ़ॉल्टी है और इसे कैसे रिपेयर किया जा सकता है। जी तो दोस्तों, टीवी को हमने खोल लिया है। तो अब मैं ऐसा करता हूँ, इसकी पीसीबी को मैं उल्टा देता हूँ ताकि हम इसके वोल्टेज की टेस्टिंग कर सकें और ये देख सकें कि कौन से सेक्शन में फ़ॉल्ट है। तो ज़ाहिर सी बात है, ये टीवी के हॉरिजेंटल के सेक्शन में फ़ॉल्ट है, क्योंकि हॉरिजेंटल जो सेक्शन है वो क्लियर नहीं आ रहा। वर्टिकली ठीक है, क्योंकि वर्टिकली लाइन आ रही है तो इसका मतलब वर्टिकली सेक्शन ठीक है। तो अब हॉरिजेंटली सेक्शन में फ़ॉल्ट है, तो हॉरिजेंटली सेक्शन को ट्रेस करने के लिए आपको सबसे पहले हॉरिजेंटल के सेक्शन में जाना पड़ेगा। अब ये आउटपुट का ट्रांजिस्टर लगा हुआ है, यहाँ पर इसका हॉरिजेंटल सेक्शन है, ये टोटली इसका हॉरिजेंटल सेक्शन है। अगर यहाँ पर किसी भी पार्ट्स की मिसिंग होगी या कोई से भी जंपर लूज़ होगा तो उस वजह से ये लाइन आती है और आपकी स्क्रीन पूरी खुल नहीं पाती। चूँकि इस वक्त ये किट ऑफ है, तो सबसे पहले मुझे यहाँ पर इसके वोल्टेज की चेकिंग करना पड़ेगी, यहाँ पर 110 वोल्टेज की, और इधर ये सारे वोल्टेज की टेस्टिंग करना पड़ेगी। तो मैं ज़रा मीटर आप लोगों के सामने करके उसकी टेस्टिंग करता हूँ। अब दोस्तों, हमने इसके हॉरिजॉन्टल की टेस्टिंग करनी है, तो मैं इसके लिए डिजिटल मल्टीमीटर को यूज़ करूँगा। टीवी को मैंने ऑन कर लिया है, तो अब मैं इस डिजिटल मल्टीमीटर को इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर से रीडिंग को चेक करूँगा। तो मैंने पहले भी आप लोगों को बताया कि ये वाला सेक्शन हॉरिजॉन्टल सेक्शन है। तो ये लाइन इस वजह से आती है, या तो आपकी ये वाली कॉइल ख़राब हो जाए तब ये लाइन आती है, या फिर आपकी यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगी होती है जो कि इस कॉइल के सीरीज़ में गालबन होती है, सॉरी इसके पैरेलल में होती है। इसके पैरेलल में एक रेजिस्टेंस लगी होती है। अगर ये कॉइल ख़राब हो तो साथ में वो रेजिस्टेंस भी बर्न हो जाती है। तो ज़ाहिर देखने से तो ऐसा लग रहा है कि ये रेजिस्टेंस ठीक है, तो मैं उसके लिए सबसे पहले चेकिंग करता हूँ। आपने डीसी के ऊपर रेंज सेलेक्ट कर लेनी है, चाहे मल्टीमीटर डिजिटल हो या एनालॉग हो। तो इस जो ब्लैक प्रॉब है इसको आपने ग्राउंड कहीं पर भी ग्राउंड कर देना है। अब मैं यहाँ पर इसे ग्राउंड कर रहा हूँ, या आप टीवी के साथ स्क्रीन के साथ ग्राउंड कर सकती हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर देखता हूँ कितने वोल्टेज हैं। ज़ाहिर सी बात है, ये वर्टिकल सेक्शन है, यहाँ पर 10 वोल्ट हैं, यहाँ पर भी 10 वोल्ट हैं, 10.6। इसका मतलब ये वर्टिकल सेक्शन तो ठीक चल रहा है। अब ये हॉरिजॉन्टल सेक्शन है, यहाँ पर 114 वोल्ट आ रहे हैं। अब इस रेजिस्टेंस के अगर मैं इस साइड पर देखूँ तो यहाँ पर भी 114 वोल्ट आ रहे हैं, यहाँ पर भी बिल्कुल ठीक हैं, और अगर हम यहाँ पर देखें तो तब भी ठीक हैं, इस जगह पर भी ठीक है। यानी कि हमारे ये वोल्टेज सभी जगह से ठीक हैं, पीएफ भी ठीक हैं और 110 वोल्ट भी ठीक तरह से आ रहे हैं। तो अब मसला इसके अलावा और क्या हो सकता है? तो इसके लिए हमें टीवी को बंद करके दोबारा से देखना पड़ेगा कि कहीं से कोई जंपर तो लूज़ नहीं है, या कहीं से डाइस होल्डिंग तो नहीं होगी, या हमारा ये चॉपर तो नहीं ख़राब हो गया। ये चॉपर के बारे में आप लोगों को बताता चलूँ कि ये लोड को कम करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो अगर हम इसको बज़ाते खुद देखें तो हाँ, ये आप लोगों को एक वायर नज़र आ रही है ब्लू कलर की। ये इसकी एक साइड तो लगी हुई है मगर दूसरी साइड इसके साथ नहीं है, वो यहाँ से टूटी हुई है। ये आप लोग देख सकते हैं कि ये हॉरिजॉन्टल सेक्शन की तरफ जा रही है, योक की तरफ। ये ब्लू वायर टूट गई है यहाँ से, इस वजह से ये मसला आ रहा है कि आपकी जो लाइन है वो बिल्कुल ठीक तरह से काम नहीं कर रही थी। आप लोगों के सामने है कि ये जो जब ये वायर टूट जाती है तो ज़ाहिर सी बात है वोल्टेज वहाँ तक नहीं पहुँच पाते। तो अब मैं ऐसा करता हूँ, इसको ज़रा छील कर अच्छी तरह से लगा देता हूँ। अब इस वायर को लगाने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बताता चलूँ कि जब भी आपने इसे लगाना है तो सबसे पहले ये देखना है कि ये कौन सी जगह से उतरी है। चूँकि यहाँ पर ये चॉपर बहुत ज़्यादा काला हो चुका है गंद की वजह से, तो मुझे ये करना पड़ेगा कि सबसे पहले देखना होगा कि ये कौन सी जगह पर थी। नज़र ना आने की वजह से मैं कोशिश करूँगा कि इसे रेड वाली साइड की तरफ लगाऊँ किसी भी ऑप्शन के ऊपर, क्योंकि अगर हम ब्लू वाली साइड की तरफ लगाएंगे, ये वाली तार की साइड की तरफ लगाएंगे तो इसका लोड ज़्यादा हो जाएगा।
तो सबसे कम लोड इसी साइड पर होता है जहाँ पर ये आपकी रेड वायर होती है। यहाँ पर आपकी टीवी स्क्रीन का लोड बहुत ही कम होता है। तो मैं सबसे पहले इसे यहाँ पर अटैच करता हूँ ताकि मुझे पता चल सके कि ये कौन सी जगह पर हमारे ये ब्लू वायर लगी हुई थी। वेल जी, तो वायर को हमने ठीक तरह से अटैच कर लिया। बारी आती है टीवी को सीधा करके देखने की कि आया हमने इसकी सिलेक्शन बिल्कुल ठीक जगह पर लगाई है या हमें इसका लोड और इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करना पड़ेगा। टीवी को मैंने खड़ा कर लिया। बारी आती है इसको मैं मेन पावर के साथ अटैच कर दूं और हम ये देखते हैं कि आया हमने ठीक सिलेक्शन के ऊपर लगाई है और हमारा जो टीवी है वो बिल्कुल ठीक तरह से काम कर रहा है कि नहीं। तो आप लोग ये देख सकते हैं कि हमारी स्क्रीन का साइज़ छोटा हो चुका है। उसकी रीज़न ही यही है कि हमने जो सिलेक्शन किया है वो ठीक नहीं की, यहाँ पर इसकी वायर नहीं लगी थी। तो अब हमें करना ये होगा कि अपने टीवी की सिलेक्शन जो है उसे चेंज करना पड़ेगा। चेंज करने से मुराद ये कि हमें इसकी जो हमने इसकी ऑप्शन रखी थी, इस ऑप्शन को ब्लू वाली साइड की तरफ लेकर जाना पड़ेगा। अभी ये पहला, दूसरा, तीसरे नंबर पर हमें इसको चौथे नंबर पर यानी कि सेंटर में, चॉपर की सेंटर में लगाना पड़ेगा। तो मैं ज़रा इसे लगाता हूँ फिर दोबारा से देखते हैं। वेल जी, तो चॉपर की ऑप्शन को मैंने और मज़ीद इंक्रीज़ किया है। अब हम देखते हैं कि हमारा टीवी का क्या सूरत हाल है, मज़ीद हमारी जो साइज़ है वो ठीक हुआ है कि नहीं। तो आप लोग ये देख सकते हैं कि अभी भी थोड़ा सा फ़र्क है, साइज़ में थोड़ा सा फ़र्क है। इसका मतलब हमें और इसे पीछे की तरफ लाना पड़ेगा, ब्लू साइड की तरफ लाना पड़ेगा ताकि ये जो हमारी स्क्रीन में थोड़ा सा गैप रह गया है इसे ठीक किया जा सके। तो अब मैं ऐसा करता हूँ, जो इस ब्लू वायर है इसे और मज़ीद दूसरी ब्लू वाली वायर जो कि ये मेरे बाइनी साइड्स पर है इसकी तरफ लेकर आता हूँ। जी, तो दोस्तों अब आप लोग ये देख सकते हैं कि हमने चॉपर की जो यहाँ से ऑप्शन को स्टार्ट किया था साइज़ को इंक्रीज़ करने के लिए, हम अब यहाँ तक पहुँच गए हैं। अब तो मेरे ख्याल से इसे ठीक हो जाना चाहिए। तो मैं अपने टीवी को ऑन करता हूँ। तो अब देखते हैं कि इसका साइज़ कंप्लीट हुआ है कि नहीं, और इसके अलावा रोशनी में भी मेरे ख्याल से थोड़ा सा फ़र्क पड़ना चाहिए। तो आप लोग ये देख सकते हैं कि जो हमारा साइज़ था वो इतना सा कम था, वो भी ठीक हो चुका है। तो आप लोगों के सामने इसकी रोशनी में भी थोड़ा सा फ़र्क पड़ा है। जब पहले स्टार्टिंग पर थी तो बिल्कुल ही मध्यम सी रोशनी थी। जैसे ही हमने चॉपर के ऑप्शन को ज़्यादा किया तो हमारे टीवी की जो स्क्रीन है वो भी खुल गई है और ये जो साइड पर फ़र्क आ रहा था वो भी ठीक हो चुका है। अब ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आप लोगों को डिटेल के साथ बताया जाए, नहीं तो मैं सीधा सीधा उसी ऑप्शन के ऊपर जाकर आप लोगों को ये दिखा सकता था कि भाई ये फ़ॉल्ट था। मगर मैंने इसलिए इस वीडियो को थोड़ा सा लंबा किया ताकि आप लोगों को डिटेल के साथ पता चल जाए कि ये मसला कहाँ पर होता है। अब आप लोगों के सामने था। अब बात ये आती है कि ये मसला क्यों आता है। ये मसला इस वजह से आता है जब आपका टीवी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा होता है तो इसके योक जो होती है, ये वाली योक, ये गर्म होना शुरू हो जाती है। जब ये गर्म होती है तो इसके ज़ाहिर सी बात है यहाँ पर कार्बन सा आ जाता है और इस वजह से ये जंपर लूज़ हो जाता है। तो आप तसल्ली कर लें कि कहीं पर आपका कोई और जंपर लूज़ तो नहीं है और ये बंद सिस्टम में ही ये सारा काम करें। इसके अलावा इंशाल्लाह अगर कोई टीवी में और मज़ीद मसला मसाइल आते रहेंगे तो मैं आप लोगों के सामने उसकी वीडियो शेयर करता रहूँगा। तो दोस्तों ये तो था आज का तरीकाकार अपने टीवी की लाइन को क्लियर करने का। सो मैं उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई है। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूँगा कि आप हमारे चैनल मिस्टर इंजीनियर को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं डेली इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोज़ अपने चैनल के ऊपर अपलोड करता रहता हूँ जो कि कोई बंदा नहीं करता। सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन नज़र आ रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक करके भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा आपको वीडियो के लास्ट पर मेरा फेस नज़र आ रहा होगा, उसके ऊपर क्लिक करके भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, अपना कमेंट्स में अपना इजहार ख्याल करें और वीडियो को शेयर करें और अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।